إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم حاضرین گرامی ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ محمد کی آیت نمبر 33 پڑھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس میں یہ فرمایا کہ اے ایمان والو اطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرنا واطیع الرسول اور رسول کی اطاعت کرنا ولا تبطلوا اعمالکم اور تم اپنے اعمال کو ضائع اور برباد اور باطل نہ کرنا بہت صاف آیت ہے کہ اللہ اس کی رسول کی اطاعت میں ہمارے اعمال اللہ کے پاس قابل قبول ہوتے ہیں اور جس عمل میں اللہ اس کی رسول کی اطاعت نہیں ہے وہ اعمال باطل ہے ولا تبطلوا اعمالکم اللہ اس کے رسول کے طریقے سے ہٹ کے چاہے کتنی بھی عبادت کر لو وہ باطل ہے دنیا میں بہت سارے مذاہب ہیں اور ہر مذہب والے اپنی جگہ پر یہ سوچتے ہیں ان کو یہ یقین بھی ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اپنے اپنے طریقے سے لیکن ان کی عبادتوں کا طریقہ اللہ اس کے رسول کا نہ ہونے کی وجہ سے ان کے پاس توحید نہ ہونے کی وجہ سے ان کے اعمال برباد ہے حضرات ہمارے اور آپ کی زندگی کا مقصد ہی ہے اللہ کی عبادت اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے انسان و جنات کو محض اسی لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت و بندگی کریں ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت ہے اور عبادت کبھی بھی معاف نہیں ہے
जब तक जान में जान है अल्लाह की इबादत करना। अल्लाह ने सूरतुल हिजर में फरमाया वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, अल्लाह की इबादत उस वक्त तक करते रहो मौत आने तक, मौत आने तक अल्लाह की इबादत करते रहो, मौत तक इबादत माफ नहीं है। खड़े होकर इबादत नहीं कर सकते हो, बैठ के करो। बैठ के इबादत नहीं कर सकते हो, लेट के करो। लेट कर नहीं सकते हो, इशारे से करो। आबादी में मुश्किलात हैं तो जंगल में जाकर करो। सब कुछ बर्दाश्त करो, लेकिन इबादत से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता है। इबादत हर हाल में बहर सूरत करना ही करना है। और इबादतों में अल्लाह उसके रसूल का तरीका बहुत अहम है। हजरत, जो महीना चल रहा है शाबान का महीना है और आज उसकी 12 तारीख है। शाबान की 12 तारीख है और बहुत जल्द वो बाबरकत महीना हमारे पास दाखिल होने वाला है। हमारे ऊपर अपनी तमाम तर सआदतों, बरकतों, रहमतों के साथ साया फिगन होने वाला है। अल्लाह ताला सबको सही सलामत रमजान तक पहुंचाए और रमजान की इबादतों को अंजाम देकर अल्लाह के पास सुर्ख होने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। हजरात, उससे पहले वाला जो महीना है शाबान, और खास तौर से शाबान की 15 तारीख जो कि शबे बरात के नाम से मशहूर है, आइए शाबान की 15 तारीख और शबे बरात के हवाले से, शाबान की फजीलत के हवाले से कुरान और हदीस में, शरीयत में क्या कुछ आया हुआ है हम मालूम करते हैं। हजरत, मैंने बुनियादी तौर पर एक ज़ाबिता बताया कुरान और हदीस की रोशनी में। इबादत हमारी जिंदगी का मकसद अव्वलीन है और इबादत में अल्लाह उसके रसूल का तरीका लाजिमी है। तो आइए अल्लाह उसके रसूल और सहाबा इकराम का तरीका माह शाबान में क्या था हम मालूम करते हैं। सबसे पहली बात, माह शाबान की फजीलत क्या है और शाबान के महीने के ताल्लुक से साबित शुदा हदीसें क्या क्या हैं। सही और साबित शुदा हदीसें देखिए, तिर्मिजी की रिवायत है, शिगलवानी रहमहुल्ला ने सही करार दिया है, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा रावियां हैं, वो फरमाती है मा रायतुन नबी फी शहरिन अक्तर सियामन मिनहु फी शाबान कान यसूमहु इल्ला कलीला। मैंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी महीने में कसरत से रोजा रखते हुए नहीं देखा जितना के जितनी कसरत से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में रोजा रखा करते थे। शाबान के महीने में जितनी कसरत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजा रखा करते थे, मैंने नबी को शाबान के अलावा किसी और महीने में कसरत से इतने नफिल रोजे रखते हुए नहीं देखा। काना यसूमहु इल्ला कलीला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा महीना रोजा रखते थे चंद अय्याम छोड़कर, इल्ला कलीला, चंद अय्याम छोड़कर पूरा महीना रोजा रखते थे, बल्का न यसूमु कुल्ला, और कभी कभार ऐसा होता कि पूरा महीना तकरीबन रोजा रखते थे, पूरा महीना रोजा रखते थे। तो गोया के रमजान के अलावा मुकम्मल किसी महीने में कभी कभार मुकम्मल और कभी कभार अक्सर व बेशतर रोजा रखा करते थे। तो शाबान के महीने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, सवाल किया गया, क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में कसरत से रोजा रखते थे। हम और आप अपने दिमाग से कुछ सोचना नहीं है, शरीयत का ज़ाबिता यही है, अल्लाह उसके रसूल ने हर चीज बता दी है और शरीयत मुकम्मल है, लिहाजा उसी में ढूंढे। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना, आज के दिन आपके लिए दीन को मुकम्मल कर दिया गया, दीन मुकम्मल है और इससे अल्लाह राजी भी हो चुका है, लिहाजा दीन में कोई रखना अंदाजी नहीं चलेगी, दीन में कोई अपनी तरफ से बिदात और खुराफात का ईजाद नहीं चलेगा। दीन में अल्लाह ताला ने और रसूल ने हर चीज को बता दिया है, दीन में किसी चीज का ईजाद करना अल्लाह पर इल्जाम है, नबी पर इल्जाम है कि अल्लाह उसके रसूल ने इस बात को छोड़ दिया, उनको पता नहीं था, नाउज़ बिल्लाह, हमें पता चल गया।
साहब इकराम ने नबी से सवाल किया, अल्लाह के रसूल आप क्यों शाबान में कसरत से रोजा रखते हैं? अब आइए नबी की बात हम सुनते हैं। नसाई की रिवायत है, शेख अल्बानी ने इसको हसन दर्जे की हदीस करार दिया है। उसामा बिन जैद रावी हैं, वो कहते हैं कुल तो या रसूल अल्लाह, मैंने पूछा अल्लाह के रसूल कौन है उसामा बिन जैद, आपके आजाद करदा गुलाम या आपने जिनको बेटा बना लिया था, जैद बिन हारिसा के बेटे उसामा, आपके चहीते थे बड़े, आपके बहुत चहीते थे। उन्होंने नबी से पूछा अल्लाह के रसूल क्या बात है या रसूल अल्लाह, लम अराका तसूमु शहरा मिन अश्शुहूर मा तसूमु फी मिन शाबान, ऐ नबी आप शाबान में जितना रोजा रखते हैं मैंने किसी और महीने में आपको इतने कसरत से रोजा रखते हुए नहीं पाया, क्या सबब है, क्या बात है? नबी ने फरमाया फकाल ذَلِكَ شَهْر يَغْفُلُ النَّاسُ عَنْهُ, ये ऐसा महीना है लोग इस महीने से गाफिल रहते हैं, रमजान की तैयारी में, रमजान के इंतजार में। कहा कि देखो रजब और रमजान के बीच में, बैना रजब और रमजान, रजब और रमजान के बीच में ये महीना, रजब और रमजान के बीच में ये महीना जो कि जिससे लोग गाफिल रहते हैं, हालांकि इस महीने को आदमी को याद रखना चाहिए। क्यों याद रखना चाहिए और क्यों याद रख कर कसरत से रोजा रखना चाहिए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बता दिया, फरमाया तुरफा फीहिल आमाल इला रब्बिल आलमीन, शाबान में साल भर के नामाए आमाल अल्लाह के पास पेश होते हैं, साल भर के नामाए आमाल की रिपोर्टिंग अल्लाह के पास होती है। कौन से महीने में? शाबान के महीने में। एक तो होता डेली रिपोर्टिंग जो कि असर और फजर के टाइम पे होता है, और एक होता हफ्तावारी, तो वो पीर के दिन है। पीर के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा रोजा रखता हूं क्योंकि इसमें आमाल पेश होते हैं, और एक होता कि सालाना रिपोर्ट, साल भर के नामाए आमाल पेश होते हैं शाबान के महीने में। नबी ने खुद फरमाया तुरफा फीहिल आमाल इला रब्बिल आलमीन, और मैं ये चाहता हूं फअहिब्बु अन तुरफा अमली वाना सौइम, मुझे ये बात पसंद है कि मेरे नामाए आमाल अल्लाह के पास पेश हो और मैं रोजे की हालत में हूं, रोजे की हालत में रहूं और मेरे आमाल नामा अल्लाह के पास पेश हो, ये मुझे ज्यादा पसंदीदा है। सुभान अल्लाह, ये इस महीने की फजीलत है मेरे भाइयों। शाबान के ताल्लुक से सारी हदीसें खंगालने के बाद मेरे इल्म के मुताबिक सही बातें यही दो हैं, सही यही दो बातें हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोजा रखते थे। क्यों रोजा रखते थे? शबे बरात की वजह से नहीं, उसके बारे में मैं बताऊंगा। नबी ने कहा कि नहीं, इस महीने में आमाल पेश होते हैं, लोग गाफिल रहते हैं, कसरत से रोजा रखें ताकि रोजे की हालत में हमारे आमाल अल्लाह के पास पेश हो और अल्लाह ताला माफ करें, क्योंकि रोजे का असल मकसद ही होता है मगफिरत, मगफिरत, मगफिरत। हजरात, इसके अलावा शाबान की फजीलत में कोई और रिवायत मेरे इल्म के मुताबिक नहीं है। जितनी रिवायतें हैं, चाहे शाबान या 15 शाबान के ताल्लुक से, निसफ शाबान के ताल्लुक से, वो सारी की सारी ज़ईफ, बेबुनियाद, मौजू, फैब्रिकेटेड और बनाई हुई जाली और नकली रिवायतें हैं। हजरात, अब आइए 15 शाबान के ताल्लुक से खसूसियत के साथ क्या बात है। 15 शाबान के ताल्लुक से नाम मशहूर है शबे बरात। तो सबसे पहले मैं आपके सामने इस लफ्ज की तशरीह करना चाहूंगा कि शबे बरात ये लफ्ज क्या है। पहली बात, हमारे दिमाग में ये बात होनी चाहिए कि सारी शरीयत अरबी जबान में है, कुरान अरबी जबान में, हदीस अरबी जबान में, नबी की जबान अरबी थी, कुराइश की जबान अरबी थी, और उसी में शरीयत का नुजूल हुआ, और हर मुसलमान को अरबी सीखना चाहिए, हर मुसलमान को अरबी सीखना चाहिए, क्योंकि ये हमारी शरीयत में है। अरबी से डायरेक्ट पढ़ के आप शरीयत समझोगे तो बड़ा मजा आएगा, और वाकई माने में आपको सही बात, सही शरीयत आपको समझ में आएगी। अब ये जो लफ्ज है शबे बरात, अरबी नहीं है, फारसी है, फारसी है, और जाहिर सी बात है जब फारसी हो तो ये लफ्ज, ये नाम
सारी शरीयत में कहीं भी नहीं है, ना कुरान में है ना हदीस में है। सवाल ही पैदा नहीं होता क्योंकि ये फारसी है और फारसी जबान कहां चलती है? वाहिद मुल्क ईरान में, ईरान में। तो इससे साफ जाहिर है कि ये ईरान और तुरान का बनाया हुआ तरीका है, बनाया हुआ नाम है, वहीं से ईजाद करदा बिदात है, ये नाम से जाहिर है। और अगर अरबी के हिसाब से देखें, शब्द तो अरबी नहीं है, ये तो फारसी है। बरात का लफ्ज अरबी में भी इस्तेमाल होता है, बरात का लफ्ज अरबी में भी इस्तेमाल होता है। फारसी में उसका माना है तकदीर, बरात के माने तकदीर, शब के माने रात, यानी वो रात जिस दिन तकदीर लिखी जाती है, जबकि ये गलत है, मैं प्रूफ करूंगा कुरान और हदीस से इंशाअल्लाह। तकदीर 15 शाबान को नहीं बल्कि शबे कदर में जो रमजान है उस पर लिखी जाती है, उसमें उसका फैसला होता है, मैं आपको इंशाअल्लाह बताऊंगा। तो फारसी के हिसाब से बरात की रात यानी तकदीर वाली रात, और फारसी में शरीयत नहीं है तो रूल आउट, वहीं से निकल गया। और अगर अरबी में मान लेते तो शब का तर्जुमा अरबी में होगा लैला, जैसे लैलतुल कदर, शबे कदर, शबे कदर को अरबी में लैलतुल कदर, ये लफ्ज कुरान और हदीस में आया हुआ है। लेकिन शबे शबे बरात लैलतुल बरात के नाम से कहीं भी नहीं आया है, लैलतुल बरात के नाम से कहीं नहीं आया हुआ है। और अरबी में बरात का माना होता है बेजार होना, बेजार होना, बरी होना, जिम्मेदारी से बरी हो जाना। दलील अल्लाह ताला ने सूरा तौबा, सूरा नंबर 9, सूरा नंबर 9 सूरा तौबा की इब्तदाई आयत में पहला लफ्ज इस्तेमाल किया, बरात, बरातुम मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से बरात का ऐलान है, बेजारगी का ऐलान है। तो अरबी के हिसाब से बेजारगी की रात क्या मतलब है? क्या इस रात में बेजार होकर बैठ जाना है? क्या इस रात में आदमी बेजार हो जाए? क्या मतलब है? ये तो समझ से बाहर है। बस अहले इल्म ने ये लिखा है कि इस रात को राफिजियों ने सुन्नियों से बरात का इजहार किया कि हम इनसे बरी हैं, अलग है, इसलिए ये नाम रखा गया। हो सकता कि ये हो, लेकिन ये कुछ शरीयत नहीं है, ये राफिजियों की शरीयत साजी है। हजरत कुरान हदीस में, हदीस में इसका जो नाम आया हुआ है वो निस्फ शाबान, निस्फ शाबान या 15 शाबान, जो जईफ और बेबुनियाद हदीसें हैं उनमें ये नाम आया हुआ है निस्फ शाबान। लेकिन उसमें भी शबे बरात का लफ्ज, लैलतुल बरात का लफ्ज कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। अब आइए, 15 शाबान को बरात की रात, तकदीर लिखी जाने वाली रात जो कहते हैं, लोग क्या दलील पेश करते हैं? कलिमतु हक्कन उरीदा बिहल बातिल। हजरत अली कहा करते थे कि हक का कलीमा यानी दलील तो सही है लेकिन उससे इस्तदलाल गलत कर रहे हैं। सूरह दुखान की आयत नंबर 3, शबे बरात में जोर और शोर से पढ़ते हैं और वाइजीन वाज करते हैं, मुकर्रीन तकरीर करते हैं, क्या पढ़ते हैं? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم وكاتے کہ دیکھو اللہ نے فرمایا إنا أنزلناه यकीनन हमने नाजिल किया है इस कुरान को, फी लैलतिन मुबारका मुबारक रात में, इन्ना कुन्ना मुंदरीन और हम लोगों को चौकन्ना कराने वाले डराने वाले हैं, फीहा युफरकु और इस रात में फैसला होता है, कुल्लु अम्रिन हकीम हर हिकमत वाले चीजों का फैसला, तकदीर का फैसला इस रात में होता है। ये सूरह दुखान की आयत है, इसमें 15 शाबान का तस्करा नहीं है, शबे बरात का लफ्ज नहीं है। क्या है? लैलतुम मुबारका, मुबारक रात, और वो मुबारक रात जिसमें कुरान नाजिल हुआ। अब आपको भी पूछेंगे तो आप कहेंगे तो शबे कदर है ये, कुरान कब नाजिल हुआ? रमजान के महीने में, रमजान के महीने के शबे कदर में, ना के शबे बरात है। तो जाहिर सी बात है इस आयत में लैलए मुबारका, मुबारक रात से मुराद क्या है? रमजान की शबे कदर है, ना कि शबे बरात है। आइए सहाबा क्या कहते देखते हैं, क्योंकि सहाबा नबी के शागिर्द हैं, उनके पास पूरा इल्म है। और अल्लाह ने फरमाया अगर तुम सहाबा की तरह ईमान लाओगे तो ही काबिले कबूल और हिदायत याफ्ता। अल्लाह ने सूरह बकरा में फरमाया
وَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, अगर ये दुनिया वाले आई सहाबा तुम्हारी तरह ईमान लेकर आए, तुम्हारी तरह अमाल करें, फ़क़द इहतदौ तो हिदायत याफ्ता होंगे, और अगर तुम्हारे खिलाफ जाएं तो वो लोग गुमराहियों में भटक जाएंगे। सहाबा हमारे लिए मेयारे हक हैं। नबी ने फरमाया आसमान के जैसे सितारे चगमाते सितारे जगमगाते सितारे हैं, जमीन के लिए सहाबा इकराम ये सितारे हैं। जैसे तुम सितारों से रहनुमाई हासिल करते हो, हमारे सहाबा से रहनुमाई हासिल करो। हर वो काम जो सहाबा ने किया वही शरीयत है, हर वो काम जो सहाबा ने नहीं किया वो शरीयत नहीं हो सकती है, वो हमारे और आपकी बिदात है। सहाबा क्या कहते देखो, तफसीर कुर्तुबी और तफसीर इब्ने कसीर उठाइए। इब्ने अब्बास नबी के चचाजाद भाई हजरत अब्बास के बेटे अब्दुल्ला बिन अब्बास, तफसीर मुफस्सिर कुरान, सहाबा में सबसे ज्यादा तफसीर जानने वाले बेहतरीन इंसान वो, और उनसे कतादा मुजाहिद और हसन बसरी, ये लोग रिवायत करते हुए कहते हैं हिया लैलतुल कदर कमा قال الله تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر, ये तो लैलतुल कदर है जैसे कि अल्लाह ने फरमाया हमने कुरान को लैलतुल कदर में नाजिल किया है, और उसी रात शबे कदर में तकदीर का फैसला होता है, ये सब जानते हैं। लिहाजा ये आवाम को गुमराह करने वाली बात है कि ये शबे बरात 15 शाबान की बात है, हरगिज ये बात नहीं है। हजरत 15 शाबान के ताल्लुक से अहादीस जो आई हुई है, आइए उनका सरसरी जायजा लेते। बहुत सारी हदीसें हैं और सारी की सारी हदीसें ज़ईफ हैं। कुछ लोग कहते हैं भाई इतनी ज़ईफ हदीसें हैं 15 शाबान के ताल्लुक से, इतनी ज़ईफ हदीसें हैं तो कुछ तो बात रहेगी, तब तो इतनी हदीसें हैं। ज़ईफ हदीस हदीस ही नहीं होती, ये बात आपके दिमाग में होना चाहिए। ज़ईफ हदीस हदीस ही नहीं होती है, उसकी वैल्यू क्या है? जीरो। उसकी वैल्यू क्या? जीरो। हदीस नहीं है तो आप जीरो को आप जो है प्लस करते जाओ, जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो प्लस हजारों जीरो प्लस इक्वल टू क्या होगा? जीरो। यानी हजारों हदीसें ज़ईफ हो, ज़ईफ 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 सब मिलकर इज इक्वल टू ज़ईफ। एक हदीस सही हो तो वो उसकी वैल्यू है, उसकी वैल्यू है। एक हदीस हो उस पर अमल होगा सही हदीस हो तो, और अगर हजारों हदीसें ज़ईफ हो उसकी कोई अहमियत नहीं है क्योंकि वो हदीस ही नहीं है। यही मुहद्दिसीन का फैसला है, मुहद्दिसीन का यही मनहज है कि देखो ज़ईफ हदीस हदीस ही नहीं है। अब आइए इस सिलसिले में जितनी रिवायतें पेश की जाती हैं, पहली रिवायत के शाबान शहरी और रमजान शहरुल्लाह, शाबान नबी ने कहा कि ये मेरा महीना और रमजान ये अल्लाह का महीना है, सब अल्लाह का है, सब अल्लाह का है। ये मौजू हदीस है, शकलबानी ने इसको मौजू हदीस शुमार किया है। मौजू का मतलब होता नकली फैब्रिकेटेड। उसके बाद दूसरी रिवायत है इदा काना लैलतुन निस्फ मिन शाबान, जब शाबान की आधी रात हो, शाबान की आधी यानी 15 शाबान की रात आए, फकूमु लैलतहा रात जागो, सूमु यौमहा और उस दिन का रोजा रखो, इसलिए कि अल्लाह तबरक ताला नाजिल होता है और गुरूब शम्स से लेकर तुलुए आफ्ताब यानी फजर के तुलू होने तक वो कहते हैं कोई है इस्तगफार करने वाला मैं उसके उसकी तौबा कबूल करूंगा, कोई रोजी रोटी मांगने वाला मैं उसको रोजी रोटी दूंगा, कोई है बीमारियों में तकलीफों में मुबतला उसकी बीमारी तकलीफ को दूर करूंगा, यहां तक कि हर एक को अल्लाह नवाजते जाता है, फजर तक ये सिलसिला जारी रहता है। इस रिवायत को इब्नुल जौजी ने मौजूआत में जिक्र किया है और शेख अल्बानी ने भी इसको मौजू करार दिया है, फैब्रिकेटेड है। जबकि उसके बरक्स मैं आपको सही हदीस बताता हूं, सही हदीस सही बुखारी की रिवायत है, यंसिलु रब्बुना तबारक व तआला कुल्ल लैलतिन इलस समा, अल्लाह ताला हर रात, सही बुखारी का हदीस है, अल्लाह ताला हर रात, सिर्फ 15 शाबान नहीं, जो मौजू हदीस है उसमें है 15 शाबान एक रात की बात,
और सही हदीस में है हर रात अल्लाह ताला आखिरी आसमान में उतर के आता है और पूछता है कोई मांगने वाला है, कोई बीमारी से शिफा तलब करने वाला है, कोई रोजी रोटी मांगने वाला, मैं उसको देने के लिए तैयार हूँ। हम तो माइल बकरम कोई साइल ही नहीं, हम तो माइल बकरम कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। अल्लाह देने के लिए तैयार हर रात ये मामला होता है। तुमने तो अल्लाह की रहमत को एक रात के लिए मंसूर कर दिया। सही हदीस में बुखारी की रिवायत है हर रात हमारा रब उतर के आता है, तो क्या करो, हर रात जागोगे, हर रात उसके बाद रोजा रखोगे? बताओ सही रिवायत में। अगर कहते हैं कि देखो भाई रिवायत है अल्लाह उतर के आता है, वो तो जईफ है, सही रिवायत बता दिया, तो क्या करोगे हर रात जागना? नबी ने कहा यह मेरा तरीका नहीं है। हर दिन रोजा रखना, कहा कि मेरा तरीका नहीं है। उसके बाद आइए और एक रिवायत है, कहा कि इसको भी ज़ईफ में शुमार किया गया, बल्कि बहुत ज्यादा ज़ईफ है, और इब्नुल जौज़ी ने भी इसको मौज़ूआत में जिक्र किया है। ये कहा कि देखो इस 15 शाबान की रात जो आदमी 14 रकात नमाज पढ़े, उसके बाद फुला फुला सूरतें कुछ हैं, इन सूरतों को पढ़ें, ऐसा करें तो 20 मकबूल हज और 20 साल मकबूल रोजे का सवाब हासिल हो। अरे वाह, तो ये सब मौजूआत है, फैब्रिकेटेड हैं। इसलिए क्या होता है, साल भर नमाज नहीं पढ़ेगा, कुछ नहीं, 15 शाबान शबे बरात देखो, जल्दी से दुकान बंद किए, उसके बाद बगल में जाय नमाज लटकाए, टोपी एक डाल लिए, उसके बाद जा रहे हजरत कहां, अरे रोजी रोटी तकसीम हो रही, मगफिरत हासिल करने जा रहा हूं। आज तो साल भर के कितने सालों का, उसमें एक है सलातुर अल्फिया 1000 रकात नमाज, सलातुर रगाइब यानी उम्र कजा, यानी उम्र भर की कजा भी होती है। पता नहीं क्या क्या खुराफात बना लिए हैं, शरीयत से खिलवाड़ है ये सब, कुछ नहीं है। याद रखो उम्र कजा भी नहीं है, सलात अल्फिया भी नहीं है, सलात रगाइब भी नहीं है, कुछ नहीं है, ये सब खुराफात है, खुराफात है। और मैंने तमहीद में बताया अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलु अमालकुम, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो, अपने अमाल को बर्बाद ना करो, अल्लाह उसके रसूल की नहीं है, हजार नहीं लाखों पढ़ लो, उल्टा गुना मिलेगा, सवाब तो बिल्कुल नहीं, गुना मिलेगा। एक और रिवायत जो बकी के ताल्लुक से, बकी कब्रिस्तान जो अवाम में जन्नतुल बकी के नाम से मशहूर है, लेकिन हदीस में उसको जन्नतुल बकी नहीं कहा गया, लिहाजा जन्नतुल बकी नहीं कहना चाहिए, अल बकी कब्रिस्तान जो मस्जिद नबवी के बाजू बकी कब्रिस्तान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी कब्रिस्तान गए, बकी कब्रिस्तान गए और वहां जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करके आए, दुआ करके आए। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उठे, कहा कि नबी कहां है, टटोले तो नहीं है, पीछे पीछे हो लिए, देखे जाकर अल्लाह के रसूल दुआ में मसरूफ हैं। फिर आए सजदा रेज हो गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत दुआ किए, आवजारी किए, सहाबा को याद किए। ये वाकया सही मुस्लिम में है, ये वाकया सही मुस्लिम में जो सही सनद के साथ है उसमें 15 शाबान का लफ्ज नहीं है। गौर से सुनिए, ये रिवायत शब्द मत के साथ पेश करते हैं लोग, क्योंकि ये रिवायत एक ज़ईफ है, जो ज़ईफ रिवायत है उसमें 15 शाबान का लफ्ज है, और जो सही मुस्लिम की हदीस है सही है उसमें 15 शाबान का नहीं, बल्कि नबी के इंतकाल से चंद महीने पहले की बात है, चंद रोज पहले की बात है कि आपको पता चल गया कि आप इस दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। आप शुहादाए बदर के पास गए, उनके लिए दुआ करके आए। कब बकी कब्रिस्तान में आपके सहाबा जानिसार जो तशरीफ फरमा थे उनके पास गए और उनकी दुआ करके, उनके लिए दुआ करके आए। ये कब की बात है, आप इंतकाल कब फरमाए, 12 रबीउल अव्वल, उससे पहले वाला महीना क्या होता है, सफर। ये सफर के महीने की बात है, शाबान उसके आगे पीछे टटोलेगे तो नहीं मिलेगा, शाबान उसके आगे पीछे, शाबान इस्लामी एतबार से आठवां महीना है, है ना, आठवां महीना है, और सफर दूसरा महीना है, दूसरा महीना। तो देखो नबी ने ये काम सफर के महीने में किया है और लोगों ने ले जाके फिट कर दिया कि ये शाबान के महीने में नबी कब्रिस्तान गए, दुआ करके आए। लेकिन उस दिन जागना, लोगों को जगाना ऐसा कुछ भी नहीं है जो ये रिवायत में है कि काश के लोग जागते, आज इबादत करते, अल्लाह उनको माफ करता, फुला फुला, ये ज़ईफ है,
ज़ईफ हैं, और जो सही रिवायत है मैंने आपके सामने रख दिया, आप गए दुआ करके आए और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके दोबारा सो गए। ये सही रिवायत है और ये सफर के महीने की बात है। हज़रात, इस सिलसिले में शाबान के ताल्लुक से एक और रिवायत जिसको अक्सर व बेशतर मुहद्दिसीन ने ज़ईफ करार दिया है, सिर्फ शेख अल्बानी ने इसको सही करार दिया। और देखो, इंसान है, चाहे कोई भी हो, उनसे गलती का इम्कान है, और नबी के अलावा कोई मासूम अनिल खता नहीं है। हर एक की तहकीक में कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो सकती है, या अल्लाह कराता है। क्यों कराता? बताने के लिए कि वो नबी का मुकाम, नबी की हैसियत नहीं रखते हैं। अल्लाह अकबर, ये अल्लाह की शान है, ये अल्लाह की हिकमत है। शेख अल्बानी ने इसको सही करार दिया, सारे मुहद्दिसीन ने इस रिवायत को ज़ईफ करार दिया है। ये रिवायत क्या है? कहते हैं कि देखो, निस्फ शाबान यानी जब 15 शाबान, तबरानी और इब्ने हिब्बान की रिवायत और बैहकी, तबरानी इब्ने हिब्बान और बैहकी की रिवायत है, यत्तलिउल्लाहु तबारक व तआला इला खल्क़िहि लैलतन निस्फ मिन शाबान, शाबान के 15 तारीख की रात को अल्लाह तबारक ताला दुनिया की तरफ झांकता है, झांकता है, और उसके बाद अल्लाह कहता है कि फयाग़फिरु लिजमीई खल्क़ी, अल्लाह ताला सबको माफ कर देता है, सबको माफ करता है, दो लोगों को माफ नहीं करता है। दो लोगों को, इल्ला लिमुशरिक, मुशरिक को अल्लाह माफ नहीं करता, वह मुशाहिन, और वह इंसान जो किसी मुसलमान के ताल्लुक से दिल में हसद, बोग्स, नफरत, अदावत, कीना, कपट पाल के रखा है, अल्लाह उसको माफ नहीं करता, बाकी सारों को माफ कर देता है। ये रिवायत भी ज़ईफ है। सही बात तो, ये रिवायत भी ज़ईफ है। अब आइए मैं आपको सही रिवायत सुना देता हूं। तो आप कहेंगे भाई सही रिवायत तो है, सही रिवायत क्या है? तिर्मिजी की सही रिवायत है कि हर पीर और जुमेरात को, हर पीर और जुमेरात को अल्लाह ताला तुफ्तु अबवाबुल जन्ना यौमल इस्नैन व यौमल खमीस। मैं आपको हदीस के अल्फाज भी सुना देता हूं कि हर पीर और जुमेरात को आसमान के दरवाजे खोले जाते हैं, अल्लाह ताला हर एक को माफ करता है, मुशरिक और मुशाहिन को माफ नहीं करता है। ये सही रिवायत है। अब बताओ कि जो सही रिवायत है उसमें भी यही बात है, और जो ज़ईफ रिवायत है उसमें 15 शाबान का तस्किरा, सही रिवायत में 15 शाबान का तस्किरा नहीं है। अब खुलासे के तौर पर आइए, तो आप ये सोच सकते हैं, चलो एक सही रिवायत शेख अल्बानी ने तो भी सही कहा है ना, तो क्यों ना अब उस रिवायत में यह नहीं है कि रात जागो, दूसरे दिन रो, ये नहीं कि उस रात को अल्लाह सबको माफ करता है, दो को माफ नहीं करता। मुहद्दिसीन ने लिखा है, चलो अलाउ बिल फर्ज, अगर इस हदीस को सही मान भी लेते हैं, इसमें 15 शाबान की कोई फजीलत साबित नहीं होती है, इसमें फजीलत साबित होती है तौहीद परस्तों की। क्या है? तौहीद परस्तों की फजीलत साबित होती है। अल्लाह ताला सिर्फ 15 शाबान को नहीं, हर पीर और जुमेरात को माफ करता है। तौहीद परस्त अगर सोया भी रहे, अल्लाह उसको माफ करेगा। मुशरिक इबादत कर भी ले, अल्लाह उसको माफ नहीं करेगा। मुशरिक की यहां पर तौहीन, मुशरिक की यहां पर कबाहत और उसकी जिल्लत बयान हो रही है, और तौहीद परस्तों की फजीलत बयान हो रही है। और मुशाहिन, वह इंसान जो दिल में कीना कपट रखता है मुसलमानों के ताल्लुक से, मुसलमानों के बीच में, मुसलमानों के ताल्लुक से जो दिल में हसद बुग्ज रखता है, अल्लाह कहता है उनको छोड़ दो, जब तक ये सुलह सफाई ना कर ले, अल्लाह कहेंगे इनको माफ नहीं करना है। कितनी माफी मांग लो, अल्लाह माफ नहीं करेगा। तो ये इनकी यहां पर गोया के मजम्मत हो रही है मुशरिक और मुशाहिन की, ना के यहां 15 शाबान की बात है। और अगर जागने की बात है तो हर रात जागना पड़ेगा, फिर ये तो मुमकिन नहीं है। तो याद रखिए मेरे भाइयों, आखिरी बात क्या, अगर अपनी बात खत्म कर दूं, आखिरी बात क्या है, हर मामले में हमें सहाबा को देखना है। सहाबा के सामने यह हदीस थी, उन्होंने यह हदीस बयान की है ना। अब आइए सहाबा से क्या बयान कर रहे हैं। हाफिज इब्ने हजब, इब्ने रजब, उन्होंने अपनी किताब लताइफुल मआरिफ में लिखा है कि قيام ليلة النصف لم يثبت فيه شيء عن النبي ولا عن اصحابي رضي الله عنهم اجمعين کہ ليلة النصف شعبان یعنی شعبان کی 15 تاریخ کا اہتمام صحابہ سے نبی سے ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح سے آئیے امام ابو بکر ترتوشی، امام ابو بکر ترتوشی نے زید بن اسلم جو تابعی ہیں ان سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دیکھو زید بن اسلم جو تابعی ہے وہ فرماتے ہیں ما أدركنا أحدا من مشايخنا
हमने अपने मशाइख में से, और ताबीई के मशाइख कौन है? सहाबा, सहाबा है। उन्होंने कहा कि हमने अपने मशाइख में से किसी को, वला फुकाहाइना, और हमारे फुकाहा में से किसी को हमने ये नहीं दे, हमने देखा, ला यल्तफितूना इला निस्फ मिन शाबान, वो शाबान के 15 तारीख की तरफ इल्तिफात करते थे, कुछ तवज्जो देते थे, हमने नहीं देखा है, और कोई भी ऐसा नहीं करते थे। और कहा कि देखो मकबूल की जो हदीस है, कहा कि वो सही नहीं है, ला यरौना लहा फदला, कहा कि देखो इसकी कोई फजीलत साबित नहीं है। और फिर उसके बाद कीला इब्ने अभी मुलाइका, इब्ने अभी मुलाइका से कहा गया, इन ज़ियादन यकूलु इन अजर लैलतिन निस्फ मिन शाबान, ज़ियाद तो ये कहते हैं 15 शाबान को जागना, इबादत करना, ये लैलतुल कदर के बराबर है। तो ज़ैद बिन असलम ताबेई ने गुस्से के मारे में कहा, लो समितुहु बियदी असा व बियदी असा लदरबतुहु, अगर मेरे सामने वो ये बात करें कि 15 शाबान की कोई अहमियत और फजीलत है, और मेरे हाथ में लाठी हो, लाठी से मैं इसको मारूंगा। अल्लाह अकबर। ये ताबी और सहाबा का मनहज है, मैंने आपके सामने रख दिया है। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कुरान और हदीस के मुताबिक अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला सारे मुसलमानों को तौहीद परस्त बनाए, सबको अल्लाह ताला नेक बनाए, एक बनाए। और अल्लाह तबरक तआला जो जैसे परेशान हाल है, बीमार है, अल्लाह उन सबको शिफाए कुल्ली अता फरमाए। और बहुत ही बड़े अफसोस के साथ आपको कहना पड़ता है कि गुज़िश्ता एक हफ्ते के अंदर मुल्क के तो बड़े बड़े दकातिरा, बड़े बड़े फजीलतुल शेख डॉक्टर आर के नूर मोहम्मद उमरी मदनी हफिदाहुल्ला, और आज रात की बात है, आज रात में फजीलतुल शेख डॉक्टर फदलुर रहमान सलफी मदनी रहिमहुल्ला, सुभानअल्लाह, ये बहुत बड़े बड़े इल्मी हस्ती थे, दोनों के दोनों, दोनों का इंतकाल हुआ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ताला उनकी बाल बल मगफरत फरमाए, पसमंदागान को सब्र जमील अता फरमाए। जितने मुसलमान इस दुनिया से वफात पाए हैं, हमारे और आपके रिश्तेदार सब की अल्लाह बाल बल मगफरत फरमा कर जन्नतुल फिरदाउस के आला इल्लीगीन में जगह इनायत फरमाए। अल्लाह ताला जो मुसलमान बीमार है उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा, जो परेशान हाल है उनको परेशानियों से नजात दे। दुनिया में अल्लाह ताला सारे मुसलमानों की जान माल इज्जत व आबरू दीन व ईमान अहलो अयाल की हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला ज़ालिम हुकुमरानों से तू हमें बचा ले। अल्लाह ताला रब्बना ला तुसल्लितना अलैना मन ला यरहमना, अल्लाह ताला तू हमारे ऊपर ऐसे लोगों को मुसल्लत ना फरमा जो हम पर रहम ना करें। अल्लाह तू ज़ालिम हुकुमरानों से बचा। अल्लाह तू हमारे वतन अजीज की हिफाजत फरमा, वतन अजीज में शरीरों फितनों और इसी तरह से जालिमों और जो अवाम का खून चूस रहा है, अल्लाह ताला तू उनसे हमें नजात दे, इस मुल्क को भी बेहतरीन एक गहवारा पुरसकून जगह बना दे। आमीन। जो कुछ मांगने से रह गया अल्लाह तू अपनी शान से नवाज दे। आमीन। वाखुर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।